आपको सिर्फ 2 तरह के खर्राटे पता होंगे। मेरे हस्बैंड को 5 आते हैं। दिल में अजीब अजीब ख्याल आते हैं। एक बड़ा सोफा है आपके पास, इन्हें ड्राइंग रूम में शिफ्ट कर देंगे। है तो डालिए ना OLX पे। बेचारी, ऐसे बहुत से लोग इंतजार कर रहे हैं आपकी चीजों का। अब तो OLX पे बेच दे।